हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो ये गाइस, ये फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। इसको E2 एरर आ रहा है, तो इसमें प्रॉब्लम चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है। E2 में इसका डोर लॉक का प्रॉब्लम होता है। डोर सही से लगा नहीं होगा, इसमें वही प्रॉब्लम होता है। तो E2 का डोर तो सही है, वोल्टेज सब कुछ आ रहा है, बट इसमें वोल्टेज का प्रॉब्लम है। तो वोल्टेज का प्रॉब्लम सॉल्व कर चुके हैं। तो जब चालू करते हैं, वोल्टेज का प्रॉब्लम, वोल्टेज कम आ रहा था, 200 आ रहा था, इसलिए चल नहीं रहा था। इसमें 250 वोल्टेज चाहिए तब इसको स्टार्ट करते हैं। देख लीजिए वोल्टेज अब प्रॉपरली इसको मिल रहा है, मशीन अब वर्क करने लगा है। देख लीजिए अब स्पीड पर स्टार्ट किए हैं, पानी उन्हें सब कुछ अच्छा से लेने लगा है। प्रॉपरली मशीन ओके हो चुका है। वोल्टेज का प्रॉब्लम था, इसलिए मशीन नहीं चल रहा था, E2 एरर मार रहा था। तो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है।